हार्ट, ये डिजनरेशन प्रोसेस में जितना ऊपर आपने मैकेनिज्म थायराइड का वो सारा हमने डिस्कस किया, उसमें हार्ट वीक होना शुरू हो जाता है। असल में लाइफस्टाइल हमारे लोगों का बिल्कुल कोई नहीं होता, पैसे कमाने में लगे रहते हैं, दुकान में बैठे हैं तो बैठे हैं जी, एक्सरसाइज करते नहीं, ईटिंग हैबिट अच्छी नहीं होती, पैसे चार आ जाएं तो ज़्यादा खाते हैं, ठीक है ना, और फिज़िकल एक्सर्शन कोई नहीं होती इनकी, और ड्रग्स का इस्तेमाल जैसे अल्कोहल का होता है, टबाकू का इस्तेमाल होता है, और कोई फिज़िकल एक्सर्ट नहीं करते। और वेस्ट में तो ये हो गया है कि जो डेवलप कंट्रीज़ में कि वो लोग जो है ना वो खाते भी बड़ा, उन्होंने कंसल्टेंट रखे हुए होते हैं, और डाइट शाइट बड़ी कंट्रोल, इतनी कैलोरीज खानी है, इतना वॉक करना है, सारा बड़ा मॉनिटरिंग। आजकल तो आ गए हैं, घड़ियाँ आ गई हैं, पता इतनी कैलोरीज वॉक होगी, इतनी हो गया, इस खाने में इतनी कैलोरीज हैं, इसमें इतनी है, तो बड़ा मैथमेटिकली लोग इस्तेमाल करते हैं। लेकिन चूँकि हमें मरीज़ जब मिलता है तो वो तो उस वक्त मिलता है जब वो ख़राब हो चुका होता है। वसूलन तो ये एजुकेशन पहले से चलनी चाहिए। तो अब जैसे मैं हूँ, मैं इतना बिज़ी शेड्यूल के बावजूद भी 8, 10, 12 किलोमीटर रोज़ वॉक कर लेता हूँ। कोई पहाड़ी चढ़ गया, नीचे कोई गेम खेल रही, कोई स्पोर्ट्स कर रही, लगे रहते हैं। तो हमारा तो बेशुमार, जो मैं सच्ची बात बोलूँ, हमारा डॉक्टर भी जो है ना ये चीज़ें फॉलो नहीं करता। वो भी कहता है एक और, बस उधर ही बैठे बैठे कुर्सी भी अक्सर मरते हैं, ये गोली खा, वो गोली खा, एक्सरसाइज वगैरह नहीं करते। समझ आइए ना। तो लाइफ स्टाइल वैसे गोरों की तरह ही गुजारना चाहिए। गोरों का लाइफ स्टाइल अच्छा है मैक्सिमम का, मतलब वो जो है ना, सारों का तो मैं नहीं कह सकता, सारे भी कई हमसे भी मिलते जुलते हैं। हाँ हाँ हैं, पैसे से बनता है। मैं आपको बताता हूँ, मैं 100 साल से ऊपर आता हूँ, जिसके बंदे के पास पैसे नहीं थे, 118, 20 साल उनकी उम्र थी। मैं अभी बताता हूँ आपको, अभी ठहर जाएं, मेरे पास जवाब है। मैं आता हूँ 100 साल से ऊपर ना, मैं आपको बताता हूँ गरीब लोगों की उम्र 160, 120, 25 साल है। हाँ, तो फिर उसका लाइफ स्टाइल क्या ना, फिर थीम ये है कि फिजिकल एक्सर्शन होनी चाहिए। आपको कौन रोकता है कि आप 5 किलोमीटर वॉक ना करें, 10 किलोमीटर वॉक करें ना। गरीबी का क्या ताल्लुक है इसके साथ। आप जरूरत नहीं जाके स्क्वैश खेलें, आप बैडमिंटन खेलें, आप जनाब गोल्फ खेलें, आप जनाब उधर टेबल टेनिस खेलें, आप जिम जाएं, ये ज़रूरत नहीं। आप सड़कों में दौड़ें, आप एक्सर्ट करें, अपने घर के काम काज करें, खेती बाड़ी करें, गार्डन ठीक करें, कुछ करें। मतलब इस पर पैसे की ज़रूरत ही कोई नहीं है, घंटा के निकालना है ना बीच में से। हाँ, वो तो फिर अमीर आदमी का शौक है ना, गोल्फ खेलना है, वो बैडमिंटन खेलनी है जी, स्क्वैश खेलनी है जी। समझ आइए आपको। ये शौक जो है ना, ये एक्सरसाइज वाला आप कहीं भी पूरा कर सकते हैं। और ये शौक जो है ना, पैसे लेके, पैसे कमा के भी पूरा किया जा सकता है। किसी का काम करें ना, मजदूरी कर लें, दिहाड़ी 5-7 बेलचे मारें और काम करें, खुदाई शुदाई करें, वैसे एक्सरसाइज भी होगी, 4 पैसे भी मिल जाएंगे। हार्ट के लिए लेक्सिस, लाइका, यहाँ हार्ट की बड़ी डिजीज़ हैं जी। मैं सिर्फ हम एड्रेस करना चाहते हैं कि आपको इसको एड्रेस करना है। और मैं कॉमन मेडिसिन, आपका मेरा हार्ट का पूरा हमारा लेक्चर है, कोई 7 लेक्चर की सीरीज़ है हार्ट पे। यहाँ डालने का मकसद यह है कि इस उम्र में हार्ट की बीमारियां बहुत ज़्यादा, तो हार्ट को एड्रेस करना है। लेक्सिस, लाइको, ओरामेट, एपस, लाइकोपस, ब्राटाम्योर और कैक्टस, क्रेटेगस, नाजा, स्पोंजिया। मतलब नाजा जो है वो कार्डियक कफ जो होती है, हार्ट के मरीज़ों की खांसी जो है, अब कहते हैं ना बूढ़े बंदे खांसते कैसे हैं और रुकते नहीं हैं। तो नाजा और स्पोंजिया
मैं कहता हूँ इस तरह खांसी रोकती है ना, कार्डियक कफ आप देंगे पूरी खांसी रुक जाएगी। फिर नाजा कार्डियक कफ की एक बड़ी दवाई रेपर्टी में भी लिखती है नाजा, और बहुत एक्सीलेंट वर्क है नाजा का। हालांकि दोनों कोबरा हैं, नाजा भी और लेक्सिस भी, लेकिन कफ को नाजा बहुत अच्छा रोकता है, इसलिए स्पोंजिया बहुत अच्छा रोकती है, ड्रोसरा बहुत अच्छा रोकती है। अब रात की खांसी जो है, ये तो कार्डियक कफ की बात है। अगर किसी ने सवाल किया तो बंदे खांसते कहते हैं। अब ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक जो खांसी है वो रात की होती है, बूढ़ों की। रात की लेटने के वक्त जो खांसी आती है वो है आयोसेमस की, वो है परसेटिला की, वो है स्टिक्टा की, और एक और दवाई है अरेलिया रेसिमोसा। ये रात सोने नहीं, स्पोंजिया ड्रोसरा, ये 5-6 दवाइयाँ जो रात की खांसी की बड़ी पक्की दवाइयाँ हैं। परसेटिला लेइंग वाइज खांसी, आयोसेमस लेटने नहीं देती खांसी, अरेलिया लेटने नहीं देती खांसी। अब खांसी लेटने नहीं देती तो परसेटिला है, आयोसेमस है, स्टिक्टा है, अरेलिया है, और सांस नहीं लेटने देता। हार्ट वालों को सांस नहीं लेटने देता, लेटते हैं सांस खराब हो जाए उठ के बैठ जाते हैं। लेक्सिस है, ग्रेंडेलिया है, ओपियम है, ये लेटते हुए सांस का खराब उठ के बैठ जाता है मरीज। ठीक, दिन को तो बड़ी रेंज है नहीं खांसी की, वो तो देखें जो प्रोडक्टिव खांसी है उसमें स्टेनोमेट है, एंटोमटाट है, काली सल्फ है, कास्टिकम है, सिपिया है, सनेगा है, और जो ड्राई कफ्स हैं उसमें ब्रायोनिया है, रूमेक्स है, रेली क्या उसका नाम है, क्रोलियम रूब्रोम है, और उसके बाद मेंथापिप है, स्टिक्टा है, ये सारी ड्राई कफ की, रूमेक्स है, फास्फोरस है, आर्सेनिक आयोडाइड है। ओल्ड एज कफ की बात करें, ओल्ड एज कफ, एंड ओल्ड एज कफ जो है वो सनेगा है, सनेगा, क्योंकि हम इस एरिया को फिर रहे हैं ना, हम 60 साल तो आगे निकल गए अब 60 साल तो आगे की गल करो। COPD मैं आता हूँ। कार्डियक कफ जो है ना, ये जो है इसमें तो आप लंबी रेंज में ना जाए। ये 2 दवाइयाँ तो मैं कहता हूँ एक्सीलेंट है ना, नाजा और स्पोंजिया, बहुत मज़े की काम करते हैं, बहुत मज़े की काम करते हैं। एक डोज देते हैं खांसी रुक जाती है, एक डोज। नेक्स्ट चलते हैं। अब इसमें क्या होता है, हार्ट की बहुत कॉमनली जब इस स्टेज में जाते हैं हार्ट डायलेट हो जाता है, फैल जाता है, आर्टरीज के अंदर ब्लॉकेज आ जाती है। तो मैनेजमेंट क्या करनी होती है कि इनका जो प्रेशर है ना पानी का, वो लंग्स में आ जाता है, सांस मुश्किल हो जाता है। तो हम क्या करते हैं, एक तो हार्ट की सपोर्टिंग मेडिसिन देते हैं, जैसे लेक्सिस दी, लाइको दी, ओरोमेट दी, हम साथ एप्पल देते हैं 1 ml, ताकि पानी की ड्रेनेज प्रेशर रिलीज़ हो जाए। और बहुत सारे मरीज़ों का कार्डियक चैम्बर जो है वो जो है लेफ़्ट वेंट्रिकल हाइपरट्रॉफी जो हो जाती है वो ठीक होनी शुरू हो जाती है और वो बेहतर होना शुरू हो जाते हैं। इसमें कोलेस्ट्रॉल लेवल जो हाई हो जाते हैं इस एज में बहुत ज़्यादा, उसमें एलियम स्टाइवा है, उसमें क्लोस्ट्रीनियम है, उसमें ब्राइटामेयर है, ये बड़ा अच्छा रोल प्ले करती है। ब्राइटा कार्ब जो है ये बड़ा अच्छा रोल प्ले करेगा। अक्सर आपके पास आएंगे लोग कि जी हमारा ट्राइग्लिसराइड ज़्यादा है, जी हमारा कोलेस्ट्रॉल लेवल ज़्यादा है, तो उसमें ये दवाइयाँ जो है ना हार्ट के लिए, हार्ट की बहुत सारी मैंने जो मटीरियल मेडिका मैंने डिस्कस किया है, कार्डियक मेरा लेक्चर जो है उसमें मैंने कुछ 60-70 दवाई डिस्कस की है। आप इसको वहाँ जाके कोऑर्डिनेट कर लें। कमो बेश 60-70 दवाइयों का मैंने मटीरियल मेडिका दिया हुआ है इसमें, मेरा जो हमारे हार्ट की जो सीरीज़ है उसके अंदर, और बड़ी डिटेल डिस्कस हुई है। नेक्स्ट चलते हैं जी। अब इसमें अगर हम टच दे रहे हैं आपको कि इस स्टेज में ये बीमारियाँ होंगी, उनको कैसे आपने हैंडल करना है।